मोहन और सुहानी अच्छे दोस्त थे। एक दिन दोनों स्कूल जाते समय रास्ते में एक घायल चिड़िया देखी। सुहानी ने उसे प्यार से उठाया और मोहन पानी लाया। दोनों ने चिड़िया की देखभाल की। थोड़ी देर बाद चिड़िया उड़ने लगी। यह देखकर दोनों बहुत खुश हुए। उन्होंने समझा कि हमें हमेशा जानवरों और पक्षियों की मदद करनी चाहिए।